पैनासोनिक की पीसीबी कनेक्ट कर दी है, पीसीबी ऑन की और ये स्टार्ट किया। ठीक है, मोटर की लेफ्ट साइड, राइट साइड, मोटर 1 2 1 2, मोटर के दोनों साइड। ठीक है, और अब होगा इनलेट वाला ऑन, ये इनलेट वाला ऑन। ठीक है, और अब प्रेशर देंगे, प्रेशर दिया, इनलेट वाला ऑफ, मोटर लेफ्ट साइड, राइट साइड, मोटर 1 मोटर 2। ठीक है, पीसीबी ऑफ करेंगे, पीसीबी ऑन, स्पिन स्टार्ट, ड्रेन मोटर ऑन।